हेलो दोस्तों, हिंदी लुकअप में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे गले में खराश, खुजली या खुश्की होने के क्या कारण होते हैं और कैसे घरेलू इलाज किया जाता है इस समस्या का। यदि आपके गले में ड्राइनेस रहती है यानी खुश्की रहती है और उसके कारण आपको खुजली आती है या आपके गले में किसी कारण से खराश हो गई है, तो आमतौर पर ये समस्याएं होना कोई बड़ी बीमारी का संकेत नहीं होती, लेकिन ऐसी समस्याएं आपको बेचैन या तंग कर सकती हैं। वैसे तो ज़्यादातर गले में खारिश या खुश्की या खुजली अपने आप से ही हो जाती है, लेकिन कभी कभी गले में खुजली या खराश होने के साथ साथ आपको दूसरे लक्षण भी होते हैं, जैसे खांसी ज़्यादा आना या बार बार आना और खांसी के कारण उल्टी होना, बार बार गला खराब होना, कान में खुजली रहना जिससे आप इरिटेट हो जाते हैं। इसके अलावा कारण के आधार पर आपका गला छिल जाना या बुखार रहना या निगलने में परेशानी होने की शिकायत भी हो सकती है। गले में खराश या खुजली होने के कारणों की बात करें तो बहुत से कारण हो सकते हैं इसके, जैसे गले में किसी प्रकार का बैक्टीरियल, वायरल या फंगल इन्फेक्शन हो जाना, गले में खुश्की की समस्या रहना जो कि ज़्यादातर सर्दी जुकाम ठीक होने के बाद होती है, या ठंडे मौसम के कारण ऐसा हो सकता है गले में खुश्की हो या ड्राइनेस हो, या जो लोग मुंह से सांस लेते हैं उनके साथ ये परेशानी रहती है। इसके अलावा किसी दवा के साइड इफ़ेक्ट के कारण भी आपके गले में खराश या खुजली या खुश्की की समस्या हो सकती है। जिन लोगों को एलर्जी की समस्या होती है उनको गले में खराश या खुजली की समस्या अधिक रहती है। इसके अलावा डिहाइड्रेशन होने पर भी आपको ऐसा हो सकता है, और यदि आपको अधिक एसिडिटी की समस्या रहती है तो भी आपके साथ ऐसा हो सकता है। इसके अलावा यदि आपको साइनस इन्फेक्शन है या फेफड़ों में इन्फेक्शन की समस्या है तो भी आपको ऐसा हो सकता है। जो लोग स्मोकिंग अधिक करते हैं, तंबाकू का सेवन अधिक करते हैं या शराब का सेवन करते हैं, उनके साथ ऐसी समस्याएं रहना आम बात होती है। तो दोस्तों, यदि आपको साधारण गले में खराश या खुश्की या खुजली की समस्या है तो ये अपने आप ठीक हो जाती है, थोड़ा सा ध्यान रखने पर और सही प्रकार के घरेलू उपाय अपनाने से। लेकिन यदि आपको गले में खराश या खुजली के अलावा दूसरे लक्षण महसूस हों, जैसे बहुत तेज बुखार हो, थूक के साथ खून आ रहा हो या कान में बहुत तेज दर्द हो रहा हो, तो ऐसे में आपको ईएनटी डॉक्टर से मिलना चाहिए। गले में खराश, खुजली को दूर करने के लिए घरेलू उपायों की बात करें तो सबसे पहला उपाय होता है नमक मिले हुए गुनगुने पानी से दिन में 4-5 बार गरारे करना। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके गले में जो खराश या खुजली का कारण यदि इन्फेक्शन है तो आपकी वह समस्या दूर हो जाएगी। गले में खुश्की, खुजली और खारिश तीनों के लिए एक रामबाण इलाज होता है, और वो होता है दिन में 2-3 बार शहद और अदरक के जूस का सेवन करना। आपको 1 चम्मच अदरक के ताजे रस के साथ 1 चम्मच शहद का मिलाना होता है। इस मिश्रण का सेवन करने से आपकी खुश्की या गले में खराश या खुजली की समस्या है वो दूर हो जाती है। हल्दी वाला दूध पीने से आपके गले में इन्फेक्शन है किसी भी प्रकार की वो दूर हो जाती है। आपको 1 चम्मच हल्दी पाउडर 1 कप दूध के साथ मिलाकर उबालना है और रात को सोने से पहले आपको इसे ग्रहण करना है। आप दूध को मीठा बनाने के लिए शहद का प्रयोग कर सकते हैं। शहद से आपका गला तर रहेगा, यानी कि ड्राइनेस, खुश्की की समस्या भी दूर होगी। दोस्तों, जो लोग स्मोकिंग करते हैं या शराब का अधिक सेवन करते हैं या जिन्हें डिहाइड्रेशन की समस्या रहती है, यानी कि शरीर में पानी की कमी, उनके गले में खुश्की की समस्या आम होती है, जिसके कारण उनको गले में खराश या खुजली की समस्या हो सकती है। तो ऐसे में आपको ढेर सारा पानी दिन में पीना चाहिए ताकि आपका गला तर रहे, ड्राइनेस ना हो गले के अंदर। इसके अलावा आप नारियल पानी का भी सेवन कर सकते हैं ताकि आपको पोषण और इलेक्ट्रोलाइट मिलें, जिससे आपकी डिहाइड्रेशन दूर हो। गले में खुश्की, खुजली और खारिश को दूर करने का सबसे अच्छा उपाय होता है कैमोमाइल टी पीना। कैमोमाइल टी आपको बिग बाज़ार, रिलायंस जैसे सुपरमार्केट से आसानी से मिल सकती है। इसके अलावा कैमोमाइल टी बनाते समय आप मुलेठी के 1 चुटकी का भी इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा गले की खुश्की या खराश को दूर करने के लिए आप मेडिकल स्टोर से चूसने वाली गोलियां भी ले सकते हैं, जैसे कि स्ट्रेप्सिल्स
या मेडिकल स्टोर वाले से पूछकर आप चूसने की दूसरी गोली जो आपके लिए सही हो या आपको सूट करे। सर्दी के मौसम में या सर्दी जुकाम होने पर यदि आप स्टीम लेते हैं यानी कि भाप लेते हैं तो ऐसा करने से भी आपके गले में खुश्की की समस्या दूर होती है, जिसके कारण आपको खराश या खुजली की समस्या नहीं हो पाती। यदि आपको सर्दी जुकाम हुआ है, एलर्जी रहती है और इसके कारण आपको गले में ड्राइनेस या खराश होती रहती है तो दिन में 2-3 बार स्टीम जो ट्रीटमेंट है वो लीजिए। यदि इतना सब करने के बाद भी आपके गले में खराश, खुजली या खुश्की की समस्या बनी रहती है तो बेहतर होगा कि आप किसी अच्छे ईएनटी डॉक्टर से मिलें और अपनी जांच करवाएं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।